आज 7 बजे के दरमियान वो मोनोरेल टेक्निकली फेल हुई है। डॉक्टर मुकुंदराव अंबेडकर रोड जंक्शन पे ये मोनोरेल गाड़गे महाराज से चेंबूर तक चलाई जा रही थी। जैसी खबर मिलने के बाद मोनोरेल की टेक्निकल टीम में मुंबई फायर ब्रिगेड को कॉल आया था। वो हिसाब से मुंबई फायर ब्रिगेड से वडाला, रावली कैंप और बाइकाला से जो टेक्निकल हमारा स्पेशल व्हीकल है उसको टर्न आउट किया था। हम लोग आने तक मोनोरेल के टेक्निकल टीम ने रैम्प के द्वारा 17 लोग अंदर फंसे थे, उसमें मोटरमैन भी थे, उनको सेफली सुरक्षित उन्होंने बाहर निकाल दिया है। अभी जो ट्रेन बंद हुई है उसको कपलिंग करके मोनोरेल के उनको जो स्टेशन है वडाला वहां लेने का काम चालू है। इस पूरी घटना में किसी का नुकसान हुआ है क्या? कोई नुकसान नहीं, किसी को तो लगा नहीं, सब प्रवासी सुरक्षित है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। रेस्क्यू ऑपरेशन प्रॉपरली उन्होंने किया है, हम लोग साथ में थे उनके। पूरा ऑपरेशन अभी खत्म हुआ है। क्या कर रही है? अरे पास आलंय मी